ऊपर। नेक्स्ट वन, पेशेंट शोल्डर जॉइंट से डाउन वेट है, शोल्डर जॉइंट से हाथ ऊपर नहीं आ रहे, शोल्डर से डाउन वेट है तो 90 डिग्री एंगल में करने हैं नंबर 1। शोल्डर जॉइंट से अप वेट है तो शोल्डर जॉइंट को फ्लैट रखने का है, शोल्डर टू एल्बो फाइन, देन बैकवर्ड प्रेशर, देन सरकमटेशन, यहाँ से पेशेंट को हाथ लंबा के पीछे नहीं जा रहे तो लैटरल व्यू में रखने के सरकमटेशन प्रेशर एल्बो टुवर्ड्स ऊपर हेड, देन सर्वाइकल रीजन में पेशेंट का हाथ नहीं जा रहे तो यहाँ से पेशेंट को ऑपोजिट शोल्डर पे लो करने का है, ऑपोजिट शोल्डर लो करके पेशेंट को मैंडिबल टू एल्बो मिड लाइन सेंटर में आने का प्रेशर एल्बो टू शोल्डर जॉइंट नंबर 1।